दोस्तों नमस्कार। देसीराज.com में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज का सब्जेक्ट हमारा बड़ा इंटरेस्टिंग है, जुखाम। नया जुखाम, पुराना जुखाम, वो जुखाम जो एलर्जी में कन्वर्ट हो चुका हो, किसी प्रकार का जुखाम हो, उसको दूर करने का एक कारगर उपाय जो हमें हमारे बुजुर्गवार भगवान दीन जी ने बताया है। इसके लिए कुछ चीज़ें हमको चाहिए जो उन्होंने हमको बताई हैं। बादाम ले लीजिए, करीब 10 से 12 पीस बादाम। इसके अलावा पिस्ता, ये 7 से 8 दाने पिस्ता, और मुनक्का के दाने, ये करीब 10 से 12 दाने मुनक्का के, और ये है पोस्ता दाना जिसको हम लोग खसखस भी बोलते हैं। ये छोटे छोटे बारीक दाने होते हैं, और येलो कलर के होते हैं। ये पोस्ता दाना ले लीजिए 10 ग्राम। करना क्या है कि आपको ये 4 आइटम अर्ली मॉर्निंग सुबह 1 गिलास पानी में, गिलास ध्यान रखिएगा कांच का गिलास रखिए जिससे आपको पारदर्शी रहे और दिखाई पड़े और कोई इसका एडवर्स इफेक्ट ना हो। कांच के गिलास में आपको ये चारों आइटम भिगो देने हैं। इसके साथ आपको मात्र 1 लौंग, ओनली 1, एक आपको लौंग ये उसमें डाल देनी है, और इसके साथ इलायची को छीलकर इसके सिर्फ 2 दाने, इसमें से सिर्फ 2 दाने इलायची के ले लीजिए। सिर्फ ये 2 दाने, ये 2 दाने आपने उसमें डालने हैं और इसको आपने भीगने देना है। इसको आप रात तक भीगने दीजिए। रात को सोने के वक्त, सोने से पहले आप ये सारी चीज़ें मिक्सी में पलटकर और इसको मिक्सी में आप पीस लीजिए। पीसने के बाद एक सूती कपड़ा लीजिए और उस सूती कपड़े में ये सारी चटनी, आप सूती कपड़े को साफ कर लीजिए, चाहे धो लीजिए, और उसमें पूरी चटनी आप जो बनाई है आपने, इसको ध्यान रखिएगा जो पीसेंगे तो इसको चटनी के फॉर्म में पीसिएगा। इसको बहुत ज़्यादा पतला या गाढ़ा रखने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल जैसे हम लोग घर में चटनी बनाते हैं उस तरीके का पीस कर और आप इसको बना के रखिए। जब कपड़े में आप इसको डालेंगे तो कपड़े में आप इस चटनी के साथ साथ पिसी हुई मिश्री, करीब करीब 10 ग्राम आप पिसी हुई मिश्री लेंगे, वो भी आप इसमें डाल देंगे जिससे कि टेस्ट उसका हल्का सा मीठा हो जाए। और इसको आपको एक पोटली की तरह बना लीजिए, और पोटली की तरह बना के इसको आपने कंडे में सेकना है। अगर कंडा अवेलेबल नहीं है, अगर कंडे की अवेलेबिलिटी नहीं हो पा रही तो आप चाहें तो इसको तवे के ऊपर भी सेक सकते हैं, दूर से हल्की सी धीमी आंच में, जिससे कि ना तो पोटली जले ना उसका अंदर का सामान जले, और हल्की सी उसकी सिकाई हो जाए। इसको जब ये सिक जाए तो इसका सामान जितना भी है वो आप निकालिए और उसको आपको खा जाना है, सारा का सारा सामान। इस प्रयोग को आपको 5 दिन मिनिमम करना है, और अगर आपको लगता है कि कुछ उसमें रह गया है, अभी आपका जुकाम सही नहीं हुआ है, तो इस प्रयोग को आप अपने अनुसार 5 से मैक्सिमम 11 दिन तक कर सकते हैं। ये गारंटी है कि 11 दिन तक करने से आपका पुराना से पुराना जुकाम, पुराने से पुरानी एलर्जी, नया से नया जुकाम सब पूरी रूप से कंट्रोल हो जाएगा। ये भगवान दीन जी का कहना है कि ये बहुत टेस्ट किया हुआ नुस्खा है। एक चीज़ को जरूर ध्यान रखें कि इस सारी प्रोसेस को करने के बाद आपने रात को सो जाना है, पानी नहीं पीना है, एटलीस्ट 3 घंटे बाद तक पानी नहीं पीना है।
आपको सुबह 4 बजे 5 बजे अगर प्यास लगती है, आप उठ के पानी पी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसको खाने के तुरंत बाद पानी किसी भी हालत में ना पिएं और इस प्रयोग को नियंत्रित रूप में और रोज़ आप करेंगे तो हर हालत में आपका पुराने से पुराना जुकाम गारंटीड रूप से सही हो जाएगा। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें और हमको हमारे वीडियो पर कमेंट ज़रूर करें, बताएं कि आपको इसका क्या इफ़ेक्ट मिला। अगर कोई इफ़ेक्ट मिलता है तो भी बताएं, नहीं मिलता है तो भी बताएं, जिससे कि हम जिनसे भी एडवाइस लेते हैं या जो हमारे बुजुर्गवार हैं जिनसे हम ये चीज़ें इकट्ठा करते हैं उनको भी हम बता पाएँ कि ये कितना इफ़ेक्टिव रहा लोगों के लिए, कितने लोग सक्सेसफुली इस चीज़ से सही हुए। हमारा उद्देश्य यही है कि हम उनके ज्ञान को प्रिजर्व करके आपके लिए आगे आने वाली जनरेशन के लिए रखें, जिससे कि जो पुराने नुस्खे हैं घर के वो प्रिजर्व रहें, रखे रहें। उन्हीं के साथ, बुजुर्गों के साथ ये जो भी शिक्षा है ये उनके साथ चली ना जाए। आप ज़रूर, आपके पास भी अगर कोई इस टाइप के जानकारियां हैं तो आप ज़रूर शेयर करिए। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9935520029। आप इसमें ज़रूर शेयर करिए जो भी आपके पास घरेलू नुस्खे हैं, और हमारे इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए लॉगिन करिए desiilaj.com पे और सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल desiilaj.com, जिससे कि आप हमारे नए नए वीडियोस को हमेशा देखते रहें। धन्यवाद।